गाइस फाइनली टाटा ने लॉन्च कर दिया टाटा हैरियर इन ईवी 2023 ऑटो एक्सपो के अंदर। वहाँ पे देखा जाए तो गाड़ी के अंदर स्पेस बहुत अच्छा है, प्राइस भी बहुत अच्छा है और बिल्ड क्वालिटी टाटा की तो आपको पता ही है सबको। इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा छोटा सा शॉर्ट जो कि गाड़ी का पूरा ओवरलुक है। और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें शॉर्ट को पसंद आए तो, और प्लीज बेल आइकन दबाएं और आप पूरी शॉर्ट्स को एंजॉय करें। आपके सामने खड़ी टाटा हैरियर ईवी जिसका एक्सपेक्टेड किलोमीटर रेंज है 400 किलोमीटर फॉर सिंगल चार्ज। कार कैसी लगी, लुक कैसी लगी, कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और सपोर्ट करें।